बिसमिल्ल वसलम अल रसूल अम्माबाद शुरह फातिहा एक अहम सूरत है पूरे क़ुरान का खुलासा है तोहहीद से भरी हुई है इसीलिए नबी रही सलातम ने यह हुक्म दिया है कि हम हर नमाज की हर रकत में शोर फातिहा की तलावत करें चाहे वो फ़र्ज़ी नमाज हो चाहे वो नफली नमाज हो चाहे वो ईदैन की नमाज हो जनाज़े की नमाज हो जिस पर भी आप लफज़ नमाज बोल सकते हैं वो नमाज शर फातिहा के बग़ैर नहीं होती चाहे आप आ, इमाम हो, चाहे इमाम के पीछे पढ़ रहे हों मुकतदी हों हर आदमी हर रकत में जब तक सूरह फातिहा नहीं पढ़ेगा उसकी नमाज नहीं होगी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया ला सलाता लम यकरा बिफातिहतिल किताब के जो फातिहा नहीं पढ़ेगा ला नफ़ी जिनस का है कि उसकी नमाज नहीं होगी कोई भी नमाज है जब तक वो फातिहा नहीं पढ़ेगा उसकी नमाज नहीं होगी अबू हुरैरा रजी ला सवाल किया गया कि अगर इंसान इमाम के पीछे हो और इमाम किरात कर रहा तो, तो अबू हुरैरा रजी अल्लाह फरमाया, तब इंसान यानी मुक्तदी जो है वो अपने दिल के अंदर सूरह फातिहा ज़रूर पढ़ेगा तो बहरहाल इसके और बहुत सारे दलाइल मौजूद हैं तो सूरह फातिहा हर नमाज की हर रकत में ज़रूर पढ़ें जब इमाम गैर गैरलमजूबल पढ़ता है तो इमाम पहले तो इमाम को चाहिए कि वो बुलंद आवाज़ से आमीन कहे क्योंकि नबी सलाम के हदीस है कि वाहबिन हजर रज़ी ला तयान करते हैं मैंने नबी सात वसलाम से सुना आपलातम जब ग़ैरम पढ़ते तो बा बुलंद कहते आमीन इमाम को भी आमीन कहनी चाहिए और जो मकतदी हैं पीछे नमाज पढ़ने वाले उनको भी आमीन कहनी चाहिए और वो आमीन पहले शुरू ना करें बाज़ात होता यह है कि मकतदी अभी वाला लेन मुकम्मल नहीं कर पाता लोग पीछे से आमीन कहना शुरू कर देते हैं तो ये तरीका सही नहीं है आप इमाम वाल लेन पढ़े इमाम अपनी आमीन का जैसे ही आगाज़ करें इमाम के साथ जो है वो आमीन कहें क्योंकि नबी रही सलातम ने फरमायादा अमन अमामों फ़ अमीन जब इमाम आमीन कहे आमीन का आगाज़ करे तब आप आमीन कहो क्योंकि फ़िन हो मन व तमीन हो तमीन अलमलाई कहती गुफ़िर मतकदादम भी जिस क्योंकि जब इमाम आमीन कहता है तो फरिश्ते आमीन कहते हैं तो जिसकी आमीन फरिश्तों की आमीन के मुताबिक हुई उसके गुजशत गुनाह जो मवाफ़ हो जाते हैं तो बहरहाल आदमी ब आवाज बुलंद आ, इमाम की आमीन सुन कर जो है वो आमीन कहे आमीन कहे जिसकी आमीन फरिश्तों की आमीन के साथ मिल गई उसकी जो है वो गुज्त गुना वो मुआफ हो जाएंगे शुरह फातिहा मुकमल हो चुकी है सोर फातिहा की एक और बड़ी ज़बरदस्त फज़ीलत है और वो ये है कि सरह फ ये वो वाद सूरत है कि जब इंसान इसकी तलावत करता है तो अल्लाह ताला इसका जवाब देते हैं गोया अगर मैं आसान लफ्ज़ों में कहूँ सरह फातिहा अल्लाह से इंसान की मुलाकात करवाती है अल्लाह से हम बातें करते हैं सुरह फातिहा के ज़रिए यानी जिस तरह अगर हम अगर हमें यहाँ पे पता चल जाए कि मैं जो फ़ोन कॉल करने लगा हूँ मैं मेरी कॉल जो है वक़्त के बादशाह से मिल जाए अगर वजी अजम से मिल जाए तो आदमी किस कदर जो है वो खुशबू के साथ बुरी तवज्जो के साथ वो कॉल करेगा कॉल सुनेगा भी उसकी बात आगे से सुनेगा ये कॉल करेगा तो इसी तरह जब हम फातिया पढ़ती हैं तो हमारी कॉल हमारे रब से मिल जाती है हम जो बात कहते हैं अल्लाह ताली उसका आगे से जवाब देते हैं अगर इंसान को फातिहा का तर्जमा या मतलब मफहम का ही नहीं पता उसे पता ही नहीं है मैं क्या मांग रहा हूँ और मेरा रब मुझे क्या जवाब दे रहा है तो फिर वो लज्ज़त शुरफ़ फातिहा पढ़ने में नहीं आती जो इस तरह आती है कि इंसान को तर्जमा पता हो मफहूम हो और उसके जहन में ये बात हो कि मैं जो मांग रहा हूँ मेरा रब आगे से मुझे जवाब भी दे रहे हैं तो अल्लाह तला क्या जवाब देते हैं आगे से ये नबी आतम की हदीस है अबू हरारा रजी अल्लान करते हैं नबी आसात उसने फ़रमाया पसंद वबीन आबदी निसफने वाले आबदी मा ने त फ को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया है ये से मराद सरा पाते है तो दो हिस्सों में तकसीम कर दिया तो आधा हिस्सा अल्लाह के लिए और आधा हिस्सा बंदे के लिए वाल आबदी माँ सला और मेरा बंदा जो मांगता है हम उसको अता करते हैं बंदा कहते हैं वहीदा कॉल आबदो बंदा कहता है अल्हदिल्ह रबालमिन तमाम तरीफ़े अल्लाह के लिए जो आलमीन है तमाम जहानों के पालने वाला है अल्लाह इज़्ज़त इस जुमले के बाद आगे से जवाब देते हैं हमीदा हमदानी अबदी मेरे बंदे ने मेरी तारीफ की है बंदा कहता है अल्लाह बेहद मेहरबान निहायत रहम करने वाला है अल्लाह ताली फरमाते हैं असना अबदी मेरे बंदे ने मेरी सना बयान की है बंदा कहता है मालिक यौमिद्दीन अल्लाह रबु इज़्ज़त जवाब देते हैं मज्जदानी अबदी मेरे बंदे ने मेरी बुजुर्गी बयान की है और इसी तरह वकाल अमर अल्लाह ताला यह भी फरमाते हैं फा फालाबदी के मेरे बंदे ने अपने मामल जो हैं वो मेरे सपर्द कर दिए हैं बंदा कहता है या कना अब या अल्लाह हम ख़ास तेरी इबादत करते हैं और ख़ास तुझ ही से मदद चाहते हैं अल्लाह ताला फरमाते हैं हाद बनी वैन आबदी वाल अबदी मा साल अब मेरे बंदे ने इससे पहले जितने जुमले बोले थे वो सारे मेरे लिए थे यानी मेरी हमदोसना बयान की थी अब मेरे बंदे ने इस जुमले में इया नबूद व का नस् आधा जुमला मेरे लिए है और आधा जुमला बंदे ने अपने लिए मांगा है मेरे लिए ये कि बंदे ने अपनी आजजी का इजहार किया है कि अल्लाह हम तेरी इबादत करते हैं और अपने लिए मांगा कि अल्लाह हम तुम्हारी मदद फरमा नस्त हम तुझसे मदद चाहते हैं तो मेरे बंदे ने जो मांगा हमने दिया अब मेरा बंदा जो मदद मुझसे मांगेगा मैं उसको दूंगा बंदा कहता है एह दिन सरातलमस्तकीम सरातल्दी अन तमीमज़ूब क्या हमें सीधा रास्ता दिखला उन लोगों का रास्ता दिखला जिन पर तूने इनाम किया है ना कि उन लोगों का रास्ता जिन पर तेरा गज़ब हुआ है या जो गुमराह हैं भटके हुए लोग हैं उनसे हमें बचा तो अल्लाह ताला जवाब देते हाजा ले अब्दी वली अब्दी मा साल ये सारी दुआ मेरे बंदे ने अपने लिए मांगी है और मेरे बंदे ने जो दुआ मांगी है मैंने उसको वो अता कर दिया तो इस तरह हम अपने रब से गुफगू करते हैं हम अपने रब से जो है वो बातचीत करते हैं हमारा रब हमारी बात का आगे से जवाब देते हैं तो आदमी ये तर्जमा भी ये मफहूम भी और ये बात जहन में रख के सोरा फातह पढ़ा करे कि मेरा रब आगे से मुझे जवाब दे रहा है तो इस तरह इंसान की नमाज़ में भी और शोर फातह पढ़ने में भी खुशु और खुजू का इजाफा होगा واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين